ओ बेटे मौज कर दी, हाँ मौज कर दी, वाह बेटे वाह, अरे वाह शेर वो तो। नो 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 नो। कौन है ये लोग, कहां से आते हैं ये? तुम्हें शर्म है? कुछ शर्म आया है? तुम्हें शर्म है? इन दोनों के लफड़े पे मेरे को क्यों फंसा के रखा है? उठा ले रे बाबा, उठा ले। मेरे को नहीं रे, इन दोनों को उठा ले। हे गाइस, वेलकम बैक टू अनकैसा ब्लॉग्स। तो स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो जैसे कि आप सभी को दिख रहा होगा, बेसिकली आज हम चैलेंज करने आए हैं, चाउमीन चैलेंज। तो हमारे साथ आज एक पुराना चेहरा है, आज फिर से एक और नया चेहरा आ गया है। तो अपना अपना नाम बताओ। तो ये आज भाई हमारे साथ नए चैलेंज आए। ये लास्ट फ्लोर में थे, पिज्जा वाले में, नो एंड पिज्जा ईटिंग चैलेंज में। तो ये बहुत कहते थे कि मेरे साथ चाउमीन चैलेंज करो, चाउमीन चैलेंज करो। तो कई लोगों की डिमांड होती है, इसलिए आज हम वाइट चाउमीन चैलेंज करने आए हैं। तो बेसिकली इसमें क्या है, इसमें फुल प्लेट 3 मीटर चाउमीन है। जो भी सबसे पहले इस चाउमीन को फिनिश करेगा वो दूसरी बात वो विनर बनेगा। और जो हारेगा वो इस चैलेंज का, जो हारेगा इस चैलेंज का जो लूजर होगा। वैसे भी व्यूअर्स हमारे पता कौन आता है, जो भी नए बंदे आते हैं वो हमेशा आते हैं। तो वो तो नए बंदे हैं, ये तो भी खा सकते हैं। तो भाई जैसे कि बताना कौन हारेगा कौन जीतेगा। तो अगर ये सब देखना, और इस बार मैं लिटरली बताऊँ पूरे यूट्यूब पे पता नहीं किसने कारीगरी की, लेकिन मैंने आज तक तो वैसे वो पनिशमेंट देखी नहीं। तो वो जो पनिशमेंट है वो बहुत ही यूनिक है। अगर आपको पनिशमेंट देखनी है तो इस वीडियो को लाइक कर देंगे, और इसी बात से लाइक जरूर करिएगा, कमेंट करिएगा, सब्सक्राइब जरूर करिएगा और शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलिएगा अपने पूरे दोस्तों के साथ। तो बिना किसी देरी के फिर स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। रूल समझ गया? बेसिकली रूल्स क्या है, ये हमने एक यूनिक ट्विस्ट रखा है। ये आप देख सकते हैं चम्मच हमारी कितनी बड़ी है। तो बेसिकली चम्मच इस चम्मच से खाना है, हाथ से नहीं खाना है, इस चम्मच से खाना है। जो सबसे पहले चाउमीन को फिनिश करेगा वो इसी बात को इधर करेगा। तो फिर बिना किसी देरी के समझ गए हो, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो गाइस फिर बिना किसी देरी के फिर स्टार्ट करते हैं। 3 2 1 पे स्टार्ट करना है। रेडी हो? रेडी हो भाई साहब? तो हम भी रेडी हैं, हमारे कंटेस्टेंट भी रेडी हैं और हमारे व्यूअर्स भी रेडी हैं। 3 2 1 हो। तो ऐसे भी हम तो हम सुपर गा रहे हैं। तो भाई देखो हार मान ली क्या? हार मान ली? नहीं यार गलत है। जाने वाली था क्या? सेकंड आया क्या? सेकंड आया आप तो पहले किसको कर दिया? वो मान तो भाई जैसे कि आपने देखा, वैसे मुझे भरोसा नहीं था इस पे, क्योंकि जासन चाउमीन वगैरह है। एक प्लेट के हमने सिर्फ जबरदस्ती पहले ही ला दी थी कि चेक कर हमें भरोसा नहीं था खा जाएगा। लेकिन भाई क्या करें, पता नहीं ये हमारी वीडियो का रूल हो गया, ये रिवाज हो गया, क्या समझे। जो भी नया बंदा आ रहा है वही फंस रहा है, पता नहीं। ये कोई स्क्रिप्टेड नहीं है, सीरियसली
भाई हमें तो इसको भरोसा था, इसमें तो बिल्कुल भी नहीं था मुझे ये खा पाएगा, इसने बहुत खा था, लेकिन क्या करें ये खा गया। लास्ट वीडियो में भी देखा जैसे कि आपने देखा गोलगप्पे में हमारा भाई जी था, पता नहीं मैं क्या कहूँ, अपने मुझे अपनी तारीफ करना अच्छा नहीं लगता, मैं हैबिट बन गई, क्या करें पता नहीं क्या हो गया है आज ये तो है, पेट खराब नहीं होता, मत लो आपकी बुआ से कभी खराब भी ना हो पेट, पता नहीं क्या हो रहा है, जो भी नया बंदा आ रहा है वही आ रहा है, जो भी बंदा नया आ रहा है, क्या करें कोई बात नहीं, फिर पनिशमेंट तो भाई मिलेगी ऑब्वियसली बात है, तो फिर इनकी पनिशमेंट की तैयारी करते हैं, तो इसी बात पे एक लाइक जरूर करिएगा, मिलते हैं फिर पनिशमेंट। तो गाइस जैसे कि आपने देखा हम पनिशमेंट लेके आ चुके हैं, तो बेसिकली हम पनिशमेंट लेके आ चुके हैं, ये जैसे कि दिख रहा होगा आपको, कई बंदों को ये दिख नहीं रहा होगा, सॉरी दिख रहा होगा लेकिन समझ नहीं पा रहा क्या है, ये है गार्लिक, हिंदी में इसको लहसुन बोलते हैं। बेसिकली पनिशमेंट क्या है, ये एक लहसुन की पूरी गांठ है, इसको हम छीलेंगे, छील के ये हम मोमोज की चटनी है, ये मोमोज की चटनी में हम ऐसे डिप करके पूरा करके फ्राई करते हैं, और ये पूरा खाना है नहीं। वो आपकी मर्जी। बाकी मैंने आज तक अभी तक तो देखा नहीं किसी वीडियो में कि किसी ने ऐसी पनिशमेंट दी हो लहसुन खाने, क्योंकि लहसुन जो है ना इसका आप एक इतने सिर्फ बाइट खाओगे ना फिर तो आप पूरे दिन महक नहीं जाने के लिए ये तो आपको करना ही पड़ेगा, क्या करें। तो भाई जैसे आप देख सकते हैं इसके खाने के बाद कितनी बदबू आने वाली है, तो आप ही सोच सकते हैं मैं इसके पास नहीं आऊँगा नहीं है, तो भाई छीलते हैं इसको लहसुन को, जैसा कि आपने देखा ये छिल चुके हैं पूरे, अब बेसिकली क्या है चबा के खाने, और मेन चीज क्या है हमें ये खाने के अंदर देंगे, सॉरी बस ये क्या हो रहा है ये गाइस जैसे कि देखना पहली बाइट, ये मोमोज की चटनी है, दूसरी चीज गार्लिक भी तीखा और मोमोज की चटनी तीखा, अभी मजा आएगा ना भिड़ो। नो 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 नो। थोड़ा ज्यादा बड़े नहीं है, नहीं ये पेट साफ हो, इससे पता है क्या वैसे इस वीडियो में बता नहीं सकते नहीं, जैसे ये जो वैसे गार्लिक खाने से बहुत फायदे होते हैं, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। आओ भाई आओ, पानी पी रहे थे, पानी के साथ खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। तो गाइस देखा भाई की परिचय तो अलग फुल गला हो चुकी है, ढीली हो चुकी है, कैसा लग रहा आपको चैलेंज का हार कर? तो भाई को सुबह तक हो गया, सुबह एकदम कम ताजा हो गए, एकदम से बहुत हंसी आ रही है, बेटा तुम बच गए, इसी बात पर थोड़ी सी चटनी तो भाई आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी है, तो इसी बात पे एक लाइक जरूर करिएगा।
सब्सक्राइब जरूर करिएगा और अपने फ्रेंडों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा और कमेंट में जरूर बताइएगा कि अगला फ्यूचर में जब कौन सा करें। ठीक है, ऐसे प्यार बनाए रहिए, ऐसी वीडियो आती रहेगी, ऐसी की सपोर्टिंग, ऐसे सपोर्ट करते रहिए तो आगे हम बहुत ऊंचाई तक चलेंगे। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।